لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال الله تبارك وتعالى كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وقال الله تبارك وتعالى كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فکر دنیا کر کے دیکھا فکر دنیا کر کے دیکھا فکر عقبا کر کے دیکھ فکر دنیا کر کے دیکھا فکر عقبا کر کے دیکھ چھوڑ اب سارے ذکر چھوڑ اب سارے ذکر ذکر مولا کر کے دیکھ کون کس کے کام آیا کون کس کے کام آیا کون کس کا ہے ہوا سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ سب کو اپنا کر کے دیکھا رب کو اپنا کر کے دیکھ گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ کا بہت بڑا احسان اور اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں رمضان المبارک کا آخری جمعہ نصیب فرمایا اور میرے پیارے دوستو یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں اپنی محبت میں دین کی نسبت پر ایمان کی نسبت پر تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر میں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور میرے پیارے دوستو اللہ سے یہ بھی دعا کر لو بڑی قبولیت کی گھڑی ہے بڑا مبارک دن ہے اور آج رات بھی بڑی مبارک رات ہے دعا کر لو اللہ سے اللہ تو نے جیسے میں یہاں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیارے دوستو یہ رمضان المبارک کا آخری جمعہ اور معلوم نہیں ہم میں سے کن کن کی زندگی کا آخری جمعہ یقین جانو گزشتہ سال ہمارے سامنے کئی لوگ ایسے تھے جو کھاتے تھے ہمارے ساتھ کاروبار میں مشغول تھے ہمارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے میں مشغول تھے لیکن آج وہ قبروں میں جا کے سوئے ہیں اور انہیں رمضان المبارک نصیب نہیں ہے اس لیے میرے پیارے دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
खुश नसीब है वो आदमी जिसकी ज़िंदगी में रमज़ानुल मुबारक का महीना आया और उसने रमज़ानुल मुबारक के महीने में अपने गुनाहों से माफ़ी मांगकर अपने परवरदिगार को राज़ी कर लिया और अपने परवरदिगार की इतनी इबादत करता गया, अपने परवरदिगार के सामने रोता गया, यहाँ तक कि जब मौत का वक्त आए और अल्लाह यूँ फरमा दे, मेरे बंदे तेरा कोई अमल ऐसा तो नहीं है लेकिन मेरी रहीमी है, मेरी करीमी है, उसके सदक़े में तुझे माफ़ करता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, रमज़ान मुबारक का आखिरी जुमा, मालूम नहीं हम में से किन किन की ज़िंदगी का आखिरी जुमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को हर वक्त इस बात की तरफ मुतवज्जे किया है कि अक्लमंद आदमी वो है जो मरने से पहले पहले मौत की तैयारी कर लेवे, ऐसे अमाल करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ लोगों, तुम अपनी ज़िंदगी को आर्जी ज़िंदगी समझो, तुम अपनी ज़िंदगी को फ़ानी ज़िंदगी समझो, तुम अपनी ज़िंदगी को ख़त्म हो जाने वाली ज़िंदगी समझो, तुम अपने हर दिन को आखिरी दिन समझो, तुम अपनी हर रात को आखिरी रात समझो, न मालूम किस वक्त मालिक कायनात की तरफ से बुलावा आ जाए, उस वक्त कोई किसी को बचा नहीं सकेगा, उस वक्त कोई किसी के काम नहीं आ सकेगा। आज मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया भर के हालात पर गौर कर लो। किराम ने लिखा है कि एक नौजवान है, इतर वाले की दुकान पर जाता है और कहता है कि मुझे बेहतरीन किस्म का इतर दे दो, मेरी शादी है, मेरी शादी में बड़ी खुशबू से लोग मुअत्तर हो जावे, मेरी इतर की खुशबू की वजह से लोग बड़े खुश हो जावे। और उसी दुकान पर एक बूढ़े मियाँ खड़े हैं और कहते हैं कि दुकान वाले, उसकी तो शादी है, मेरी बर्बादी हो गई, मेरा जवान बेटा फौत हो गया, जल्दी से तुम मुझे काफूर दे दे ताकि मैं अपने बच्चे को धोनी देकर दुनिया से हमेशा के लिए रुख्सत कर दो। दुकान एक एक खरीदार दो है। इसी तरीके से वही नौजवान दूसरी दुकान पर जाता है, कपड़े की दुकान पर जाता है और कहता है कि मुझे ऐसा बेहतरीन किस्म का कपड़ा दे दे जिसकी वजह से मेरी शादी में बड़ी खुशी हो जावे, मेरी शादी में बड़ी धूम मच जावे। और उसी दुकान पर एक बूढ़े मियाँ खड़े और कहते हैं कि ओ दुकान वाले, उसकी तो शादी है, मेरी बर्बादी है, मेरा जवान बेटा फौत हो गया, जल्दी से तुम मुझे कफन दे दे ताकि मैं अपने बच्चे को कफन पहना कर दुनिया से हमेशा के लिए रुखसत कर दो। दुकान एक है, खरीदार दो है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस दुनिया में रहकर कोई दीन कमाता है, इस दुनिया में रहकर कोई दुनिया कमाता है, और इस दुनिया में रहकर कोई जहन कोई रमज़ान मुबारक के महीने में भी गुनाह कर करके जहन्नम को अपने ऊपर हमेशा के लिए वाजिब कर लेता है और हमेशा के लिए लाजिम कर लेता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे उम्मतियों, दुनिया की जिंदगी थोड़े दिनों की जिंदगी है, हर एक को मौत आनी है। कुरान करीम में फरमाया, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर आदमी मरने वाला है। दुनिया में लोगों ने बड़ी बड़ी हकीकतों का इनकार किया है। ऐसे भी लोग आए जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन के वजूद का इनकार किया, ऐसे भी लोग आए जिन्होंने अंबिया इकराम की तशरीफ आवरी, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए और दूसरे अंबिया इकराम दुनिया में आए, इस बात का इनकार किया। ऐसे भी लोग आए जिन्होंने फरिश्तों का इनकार किया, ऐसे भी लोग आए जिन्होंने कब्र का इनकार किया, ऐसे भी लोग आए जिन्होंने जन्नत का इनकार किया, ऐसे भी लोग आए जिन्होंने जहन्नम का इनकार किया। लेकिन मौत एक ऐसी सच्ची हकीकत है जिसका आज तक किसी ने इनकार नहीं किया, चाहे वो किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाला हो, चाहे वो किसी भी फिरके से ताल्लुक रखने वाला हो। लेकिन मौत एक सच्ची हकीकत है कि मौत हर एक को आनी है, दुनिया छोड़कर हर एक को जाना है। और हमारे आका फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कभी गलत नहीं हो सकती, आपका फरमान कभी गलत नहीं हो सकता। आका दो जहां का इरशाद है कि अकलमंद आदमी वो है जो दुनिया में रहकर अच्छे अमाल करे, दुनिया में रहकर अल्लाह के सामने रो धोए और अपने ऊपर जन्नत को लाजिम कर लेवे और अपने गुनाहों से माफी मांग लेवे। मेरे दोस्तों, मौत हर एक को आनी है, कोई उससे बचने वाला नहीं है। कुरान करीम के दूसरे मकाम पर अल्लाह फरमाते, कुल्लु मन अलैहा फान, दुनिया की हर चीज को फना है, कोई चीज बाकी रहने वाली नहीं है। इसलिए फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ओ लोगों, तुम मौत के आने से पहले पहले मौत की तैयारी कर लो, इसलिए कि मौत का झटका इतना शदीद है, मौत का झटका इतना सख्त है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आज तुम रमज़ानुल मुबारक की प्यास बर्दाश्त नहीं कर सकते हो, रमज़ानुल मुबारक में एक रोज़ा रख के दिन में प्यास बर्दाश्त नहीं कर सकते हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मौत के वक्त की प्यास से पनाह मांगो,
उस वक्त इतनी शिद्दत की प्यास लगती है कि समंदर पिला दो प्यास नहीं बुझती, दरिया पिला दो प्यास नहीं बुझती, उस प्यास का दुनिया में कोई इलाज नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हमने रमजान मुबारक के महीने में रोजे छोड़े, अगर हमने रमजान मुबारक के महीने में अल्लाह की नाफरमानी की और मौत के वक्त यह आलम हुआ, तो कहां से प्यास को बुझाओगे? तो मेरे प्यारे दोस्तों, जितनी जिंदगी गफलत में गुजरी है, अल्लाह से माफी मांगेंगे इंशाअल्लाह। और आइंदा जो जिंदगी बाकी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए कि मौत से कोई छूटने वाला नहीं है, इसलिए कहा कि एक दिन रूह तंग से निकल जाएगी, एक दिन रूह तंग से निकल जाएगी, क्या खबर आज जाए या कल जाएगी, देख लेना देख लेना ये आंखें बदल जाएगी, मौत सर से किसी के न टल जाएगी, अजदहा बन के सबको निगल जाएगी। आज दुनिया में गफलत वाली जिंदगी गुजारोगे, इसीलिए कहा कि तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बना, बुढ़ापे ने आकर फिर क्या क्या सताया, अजल तेरा कर देगी बिल्कुल सफाया, जगा जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जाए तमाशा नहीं है, न दुनिया न दौलत न धन जाएगा, फकत साथ तेरे कफन जाएगा। कोई चीज साथ आने वाली नहीं है, रिश्तेदार अगर एक इंसान का इंतकाल हुआ तो कोई साथ नहीं आएगा, न रिश्तेदार साथ आने को तैयार है, वो अमाल साथ आएंगे जो दुनिया में किए थे, वो नेक अमाल साथ आएंगे जो दुनिया में किए थे। अगर दुनिया में गुनाहों भरी जिंदगी गुजारी है, अगर दुनिया में अल्लाह की नाफरमानी की है, और मेरे दोस्तों मौत एक ऐसी चीज है जिसे न आज तक कोई बचा है न कोई बचने वाला है। अंबिया इकराम को भी मौत आई, सहाबा इकराम को भी मौत आई, ताबीन को भी मौत आई, तबे ताबीन को भी मौत आई। दुनिया में कोई इंसान ऐसा नहीं है जो हमेशा के लिए आया हो, हर आदमी मरने वाला है। अगर ये बातों का यकीन ये बातें सुनकर नहीं आता है, अगर मौत का यकीन बयान सुनकर नहीं आता है, तो मेरे प्यारे दोस्तों, हम अपने रिश्तेदारों को देख ले कि हमने अपने हाथों से कितनों को दफन किया है, हमने अपने हाथों से कितने जनाजे कब्र में उतारे हैं, हमने अपने हाथों से कितने जनाजे अपनी आंखों से देखे हैं और अपने हाथों से कितनों को गुसल दिया है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मौत आई है, आप भी दुनिया से तशरीफ ले गए हैं, आपकी भी मौत आई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी हज में जब गए, पंखा चालू करो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी हज में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल वदा का जमाना है, अरफात के मैदान में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, सहाबा इकराम अरफात के मैदान में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में तशरीफ फरमा है, 100,000 सहाबा इकराम मौजूद है। तवज्जो से सुनोगे इंशाअल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में है, आखिरी हज फरमाया है, सहाबा किराम का मजमा है, 100,000 से ज़ाइद सहाबा किराम मौजूद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंटनी पर सवार है। उस वक्त सहाबा किराम से फरमाया, ए मेरे सहाबा किराम, शायद तुम आइंदा मेरी मुलाकात न कर सको, शायद तुम आइंदा मुझे न देख सको, लेकिन मेरी जो नसीहतें हैं, मेरा जो पैगाम है, वो मेरी उम्मत तक पहुँचा देना, वो मेरी उम्मत को बतला देना। उस वक्त हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफात के मैदान में मौजूद है, और सहाबा इकराम से फरमाया, मेरे सहाबा अस्सला अस्सला, नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना, औमा मलकत अईमानुकुम, और अपने मातहतों के साथ, अपने मुलाजिमों के साथ अच्छा सलूक करना, उन पर जुल्म मत करना, उन पर ज्यादती मत करना। और हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के दरमियान में अरफात में बयान किया, बयान करने के बाद अब मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, आपको शिद्दत का बुखार है, आप बिल्कुल बीमार हो चुके हैं, सहाबा इकराम आपको देख नहीं सकते हैं, इसलिए कि वो सहाबा इकराम जिन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक गुजारी, वो सहाबा इकराम जिनकी भूख हमारे आका के चेहरे को देखकर खत्म हो जाती थी, अरे वो सहाबा इकराम जो हमारे आका को देखकर खुश होते थे और हमारे आका के कहने पर अपने बच्चों को यतीम कराना गवारा कर दिया, अपनी बीवी को बेवा बनाना गवारा कर दिया, ऐसे सहाबा इकराम हमारे आका की तकलीफ को कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे?
अल्लाह के रसूल मस्जिद नबी में हजरत आयशा फरमाती है, जो हमारे आका की बीवी है, अबू बकर सिद्दीक की बेटी है, हजरत आयशा फरमाती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने बीमार थे कि आपके अंदर चलने की हिम्मत नहीं थी, आपका पांव मुबारक जमीन में नहीं रह सकता था, आपके पांव घसीटते हुए दो सहाबी का सहारा लेकर अल्लाह के रसूल मस्जिद में आए। आयशा फरमाती है अल्लाह के रसूल आप मस्जिद में ना जाइए, आप मस्जिद में ना जाइए। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हजरत आयशा फरमाती कि मेरे महबूब का पूरा चेहरा आंसुओं से भरा हुआ था और मेरे महबूब ने फरमाया, मेरी आयशा तू मुझे रोक नहीं, मेरी आयशा तू मुझे रोक नहीं, इसलिए कि आज उम्मत को आखिरी मर्तबा देखना चाहता हूं, आज उम्मत को आखिरी मर्तबा देखना चाहता हूँ। उस वक्त मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को देखा, हजरत उमर फारूक को देखा, हजरत उस्मान को देखा, हजरत अली को देखा और तमाम के तमाम सहाबा इकराम को देखा और हमारे आका फरमाते हैं मेरा दिल बाग बाग हो गया, मेरा दिल खुश खुश हो गया। और हमारे आका फरमाते हैं कि जो इनके कदम पर चलेगा, जो इनकी पैरवी करेगा, वो भी जन्नत पा लेगा। और आज मेरे दोस्तों, हमारा नामा आमाल हदीस पाक में मौजूद है, हर पीर और हर जुमेरात को हमारा नामा आमाल हमारे आका के सामने खोला जाता है। उस वक्त फरिश्ते बताते होंगे कि यह आपका उम्मती है, रमजान मुबारक के महीने में उसने रोजे नहीं रखे, यह आपका उम्मती है, रमजान मुबारक के महीने में फजर की नमाज में सोता रहा, यह आपका उम्मती है, रमजान मुबारक के महीने में अल्लाह ने उसको मालदार बनाया लेकिन ज़कात नहीं निकालता। उस वक्त मेरे महबूब के दिल पर क्या तकलीफ पहुंचेगी और हमारे आका कहेंगे, मेरे उम्मती मैंने तेरे लिए क्या कमी छोड़ी थी कि तूने मेरे दर को छोड़कर किसी और के दर को इख्तियार कर लिया। और मेरे प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आए हैं, मिंबर पर तशरीफ ले गए, नमाज हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे पड़ी, मिंबर पर तशरीफ ले गए और अल्लाह के रसूल ने उस वक्त मिंबर पर एक ही बात बयान फरमाई कि मेरे सहाबा, मौत से हर एक को गुजरना है, मौत हर एक को आनी है, कोई ऐसा नहीं, कोई ऐसा नहीं है जो दुनिया में हमेशा रहेगा, मौत हर एक को आनी है। और हमारे आका ने फरमाया, मेरे सहाबा इकराम नमाज का एहतमाम करना, मेरे सहाबा इकराम औमा मलकत ईमानुकुम अपने मुलाजिमों के साथ, अपने नौकरों के साथ अच्छा सुलूक करना। और हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तमाम बीवियों को, अल्लाह के रसूल की मुख्तलिफ बीवियाँ थी, 11 बीवियाँ थी, तमाम बीवियों को जमा किया और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर बीवी से इजाजत ले ली, हर बीवी से इजाजत ले ली, तमाम बीवियों से इजाजत ली कि अगर तुम मुझे इजाजत दे दो तो मैं आखिरी वक्त अपनी बीमारी के दिन हजरत आयशा के साथ गुजार लो। अल्लाह के रसूल को बड़ी मोहब्बत थी, तमाम बीवियों से मोहब्बत थी, लेकिन हजरत आयशा से और ज्यादा मोहब्बत थी, इस वजह से कि आयशा वो आयशा है जिसका निकाह अल्लाह ने आसमान पर तय किया था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा के घर पर हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा है, बेहोशी हर वक्त हो रही है, बेहोशी हो रही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गम में हजरत फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा, जो हमारे आका की लाडली बेटी है, परेशान हो रही है कि मेरे अब्बा के साथ क्या हो रहा है, मेरे अब्बा इतने परेशान क्यों है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका के घर में तशरीफ़ फरमा है, अचानक किसी ने क्या दस्तक दी, हल अदखलुका फिल बैत, क्या मुझे घर में दाखिल होने की इजाजत है या नहीं। दरवाजे पर कोई पूछ रहा है कि क्या मुझे घर में दाखिल होने की इजाजत है। हजरत फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा, जो हमारे आका की लाडली बेटी है, कहती है कि ऐसा दिहाती कौन है, ऐसा गवार कौन है जो इजाजत मांग रहा है, मेरे अब्बा का दम निकल रहा है, मेरे अब्बा बेहोश हो रहे हैं और उसको इजाजतों की पड़ी है। अल्लाह के रसूल होश में आ गए, इफाक आ गया और अपनी बेटी, लाडली बेटी फातिमा के ये अल्फाज को सुन लिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मेरी बेटी तुम किसको दिहाती कहती हो, मेरी बेटी तुम किसको गवार कहती हो, ये तो वो है जिसने आज तक कभी किसी से इजाजत नहीं ली, ये तो वो है जिसने आज तक कभी किसी को किसी के घर में पूछ कर दाखिल नहीं हुआ, ये तो तेरे अब्बा का मकाम है कि इजाजत ली जा रही है, ये तो तेरे अब्बा का मकाम है कि इजाजत ली जा रही है। उस वक्त मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दी। कौन था वो,
हजरत इसराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मलकुल मौत रूह निकालने वाला फरिश्ता अंदर दाखिल हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखो, आज मेरे प्यारे दोस्तों हमने नमाजों को छोड़कर अल्लाह के रसूल को तकलीफ पहुंचाई है, आज हमने रोज़ों को छोड़कर अल्लाह के रसूल को तकलीफ पहुंचाई है, हमने गुनाह कर करके नाफरमानी कर करके अल्लाह के रसूल के दिल को कितनी ठेस पहुंचाई है, लेकिन हमारे आका का एहसान देखो, आखिरी वक्त है उम्मत को नहीं भूले, आखिरी वक्त है उम्मत के साथ क्या सलूक किया है, उम्मत के साथ क्या मोहब्बत भरा बर्ताव किया है, और आज ये उम्मती नबी को अपनाने के लिए तैयार नहीं है, आज ये उम्मती नमाजें पढ़ने के लिए तैयार नहीं है, आज ये उम्मती रमजान के रोजे रखने के लिए तैयार नहीं है, आज ये उम्मती मेरे महबूब के चेहरे को अपनाने के लिए तैयार नहीं है। हजरत इसराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह निकाल रहे हैं, रूह निकालते निकालते घुटने के करीब पहुंचे। हदीस पाक में है कि बाज़े दफ़ा ऐसा अजाब दिया जाता है कि हज़रत इसराइल घुटने के करीब रूह को रोक कर अजाब देते हैं, पेट में रूह को रोक कर अजाब देते हैं, इस तरीके का अजाब मिलता है। अगर आमाले सालिया वाली ज़िंदगी नहीं होती है तो ये अजाब में मुब्तला होना पड़ता है। और मेरे प्यारे दोस्तों मौत हरेक को आनी है कि नहीं आनी है, अरे बोलो ना, यकीन है ना इस बात का, मौत हरेक को आनी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह हजरत इसराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम निकाल रहे हैं, हजरत इसराइल रूह निकालते निकालते घुटने के करीब हो गए, अल्लाह के रसूल ने फरमाया इसराइल मुझे बहुत तकलीफ होती है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इज़राइल से, इज़राइल मुझे बहुत तकलीफ होती है। हालांकि अल्लाह के रसूल को दीन के खातिर कितना सताया गया, आपको पत्थरों से मारा गया, आप पर जुल्म किया गया, आपके रास्ते में कांटे बिछाए गए, आपके गर्दन पर ऊंट की उजड़ी को रखा गया, ऐसा जुल्म किया गया, ऐसी तकलीफ वाले दिन हमारे आका ने देखे, फिर भी हमारे आका फरमाते हैं मुझे जिंदगी में कभी इतनी तकलीफ नहीं हुई, इतनी तकलीफ जबरदस्त तकलीफ होती है। इज़राइल फरमाते हैं अल्लाह के रसूल मेरी क्या हिम्मत, मेरी क्या मजाल के मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं, मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं। उस वक्त हमारे आका ने फरमाया इज़राइल मैं जानता हूं, इज़राइल मैं जानता हूं तू मुझे तकलीफ पहुंचाना नहीं चाहता, और तेरा तकलीफ पहुंचाने का कोई प्रोग्राम नहीं है, तेरा तकलीफ पहुंचाने का कोई इरादा नहीं है, उसके बावजूद मुझे इतनी शिद्दत की तकलीफ हो रही है, तो इज़राइल मेरे जिन गुनहगार उम्मतियों को तू तकलीफ पहुंचाएगा मालूम नहीं उनका क्या हाल बनेगा, इसलिए इज़राइल आज से मेरी एक ख्वाहिश है, आज मेरी एक रिक्वेस्ट है तुझसे कि तुझे मेरी उम्मत को जितनी तकलीफ पहुंचानी है वो सारी की सारी तकलीफ मैं मोहम्मद अरबी के सीने पर खत्म कर ले, लेकिन मेरी उम्मत को तकलीफ न पहुंचाना। अरे मेरे प्यारे दोस्तों आज दमाद छोड़ते हुए हम डूब के मर जाए कि हमने किस नबी के तरीके को छोड़ा है, हमने किस नबी की शरीयत को तोड़ा है कि वो नबी आखिरी वक्त में भी तुम्हें नहीं भूलता है, वो नबी आखिरी वक्त में भी तुम्हारे लिए रोता रहता है। और आज मेरे दोस्तों हम हमारे आका के चेहरे को तोड़ते गए, अब हमारे आका के तरीके को तोड़ते गए, सुन्नतों के जनाजे निकाले, सुन्नतों का मजाक उड़ाया, कैसे सिफारिश होगी, कैसे जन्नत मिलेगी? तो आज से मेरे प्यारे दोस्तों इरादा रखो इंशाअल्लाह, कहो इंशाअल्लाह हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अपने दिल में दाखिल करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान देखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले गए, सहाबा इकराम फरमाते हैं कि जब आपको कब्र मुबारक में उतारने लगे, आपको कब्र अथहर में रखने लगे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होठ उस वक्त भी हरकत कर रहे थे, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना, मौला मेरी उम्मत को माफ़ कर देना। अरे मेरे प्यारे दोस्तों मौत के वक्त ऐसी कैफियत बदल जाती है कि न बेटा बाप को पहचानने के लिए तैयार है, न बाप बेटे को पहचानने के लिए तैयार होता है, उस वक्त पूरी जिंदगी की कैफियत बदल जाती है, पहचान खत्म हो जाती है। उस वक्त हमारे आका अपनी उम्मत को याद कर रहे हैं, और आज उम्मती उसी नबी के तरीके को छोड़कर जिंदगी गुजारता है। मेरे दोस्तों कयामत का मैदान कायम होगा, अरे बोलो कयामत आएगी कि नहीं आएगी, आएगी ना, कयामत का मैदान कायम होगा। कुरान करीम में फरमाया यौमा यफिरुल मरु मिन अखीहि व उम्मीहि व अबीहि व सहबतिहि व बनीहि, अल्लाह फरमाते कयामत का मैदान वो मैदान होगा कि उस वक्त बाप बेटे के काम आने को तैयार नहीं, बेटा बाप के काम आने को तैयार नहीं, माँ बेटी के काम आने को तैयार नहीं, बेटी माँ के काम आने को तैयार नहीं, उस वक्त दोस्त दोस्तों के काम आने को तैयार नहीं, ऐसा होलनाक मंजर।
उस वक्त हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मत के साथ सलूक देखो, उम्मत के साथ बर्ताव देखो। तमाम के तमाम अंबिया किराम परेशानी के आलम में मुब्तला होंगे। हजरत आदम अलैहि सलातु वसलाम की जुबान पर होगा या रब्बना नफसी नफसी। हजरत नूह अलैहि सलातु वसलाम की जुबान पर होगा या रब्बना नफसी नफसी। हजरत दाऊद अलैहि सलातु वसलाम की जुबान पर होगा या रब्बना नफसी नफसी। तमाम के तमाम अंबिया किराम पुकार उठेंगे, ए अल्लाह मुझे बचा ले, ए अल्लाह मुझे बचा ले, ए अल्लाह मुझे बचा ले। उस वक्त हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में होंगे और अल्लाह फरमाएंगे, मेरे महबूब सारे नबियों ने अपने मुतालिक मांगा है, आप भी तो मांगे, क्या मांगना चाहते हैं। उस वक्त हमारे आका की जुबान पर होगा या रब्बना उम्मती उम्मती। सबको अपनी फिक्र है, मुझे मेरी उम्मत की फिक्र है। मेरे प्यारे दोस्तों, कितने एहसान है, कितने एहसान गिनवाए जाए। आज से इरादा रखो इंशाअल्लाह, कहो इंशाअल्लाह, रमज़ान में भी नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, रमज़ान के अलावा में 11 महीने नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम सुनते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को, आपकी वफ़ात को, आपकी विसाल को, तो हमारे आँखों से आंसू के कतरे जारी हो जाते हैं। मोहब्बत है हर उम्मती के दिल में, इतनी तो मोहब्बत होती है कि आकाए दो जहाँ का तस्किरा सुने और उसके आँखों से आंसू के कतरे जारी रहो, ये नहीं हो सकता है। तो मेरे दोस्तों, वो सहाबाए किराम जो हमारे आका से जान से भी ज्यादा मोहब्बत करने वाले थे, अरे वो सहाबाए किराम जो हमारे आका से माल से भी ज्यादा मोहब्बत करने वाले थे, अरे वो सहाबाए किराम जो हमारे आका से औलाद से ज्यादा मोहब्बत करने वाले थे, अरे मेरे दोस्तों सहाबा की बात क्या करूं, सहाबिया वो औरत जो अहद के मैदान में जा रही है, किसी आने वाले ने कहा बहन कहां जा रही, तेरा बेटा शहीद हो गया, तो वो अल्लाह की बंदी कहती इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मुझे मालूम पड़ा मेरा बेटा शहीद हो गया, लेकिन ये तो बताओ मेरे नबी को तो कोई कांटा नहीं चुभा, मेरे नबी को तो कोई तकलीफ नहीं पहुंची। वो औरत आगे बढ़ती, किसी आने वाले ने कहा बहन कहां जा रही, तेरे शौहर का इंतकाल हो गया, तेरे शौहर शहीद हो गए। फरमाती इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये तो बताओ मेरे नबी को तो कोई तकलीफ नहीं पहुंची। फिर वो औरत आगे बढ़ती, किसी आने वाले ने कहा बहन कहां जा रही, तेरे भाई का इंतकाल हो गया, तेरे भाई शहीद हो गए। वो औरत कहती इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मेरे नबी का क्या हाल है। वो औरत दूर से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती है तो दूर से कहती है कुल्लु मुसीबतिन बादक जुललु, ए नबी आपके चेहरे को देखा मैं सारे गमों को भूल चुकी हूं, आपके चेहरे को देखा मैं सारे गमों को भूल चुकी हूँ। अरे मेरे दोस्तों, वो औरत से बढ़कर कौन सी औरत होगी जो अपना दूध पीता बच्चा मेरे दोस्तों माँ अपने सीने से लगाई है और जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती है और कहती मेरे नबी आपने तबुक में जाने के लिए ऐलान किया, आपने लोगों से माल मांगा, मेरे पास माल नहीं है, ये मेरे दूध पीते बच्चे को ले लो, ये मेरे नबी दूध पीते बच्चे को ले लो। हमारे नबी मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाए मेरी बहन अल्लाह की बंदी है, तेरे दूध पीते बच्चे को ले जाकर मैं क्या करूँगा, ये तो ना घोड़े पर बैठेगा ना ऊंट पर बैठेगा ना दौड़ेगा ना चलेगा ना ये मेरा साथ देगा। अरे मेरे दोस्तों, वो सहाबिया वो अल्लाह की वलिया कहती मेरे नबी इतना तो मैं भी जानती हूँ, ये मेरा दूध पीता बच्चा ये आपके साथ कुछ काम नहीं करेगा, अरे ये दौड़ेगा भी नहीं, ये चलेगा भी नहीं, लेकिन मेरा दूध पीता बच्चा एक काम जरूर करेगा, मेरा दूध पीता बच्चा एक काम जरूर करेगा। हमारे नबी मुस्कुराए और मुस्कुरा कर फरमाए मेरी बहन अल्लाह की बंदी ये क्या काम करेगा। फरमाती औरत फरमाती मेरा दूध पीता बच्चा एक काम जरूर करेगा, जब दुश्मनों की तरफ से आपके ऊपर तीर आए मेरे बच्चे को आगे कर देना, मेरा बच्चा जाए ये तो गवारा, मेरा बच्चा जाए ये तो बर्दाश्त, लेकिन आपको तीर लगे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। अरे मेरे दोस्तों, उनकी मोहब्बत देखो, आज हम ऐसे आशिक कि नमाज ना पढ़े, आज हम ऐसे उम्मती कि रोजा ना रखे, आज हम ऐसे उम्मती कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल ना करे। एक साहबी जिनका नाम है हजरत अब्दुल्ला इब्ने जैद, क्या नाम है बोलो ना, अब्दुल्ला इब्ने जैद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल की खबर मदीने मुनव्वरा में फैली। वो अपने बाग में खजूर के दरख्त पर खजूरें तोड़ रहे हैं, कान में आवाज़ आई जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। मेरे दोस्तों, पांव फिसला और खजूर के दरख्त से नीचे गिरे, अरे गिरने वाला कभी हाथ की चोट को देखता होगा, कभी पाँव की चोट को देखता होगा, लेकिन हजरत अब्दुल्ला ने ना हाथों को देखा ना पाँव को देखा, दोनों हाथ उठाए और कहा कि अल्लाह मुझे अंधा बना दे, अल्लाह मुझे अंधा बना दे, इसलिए कि आज तक इन आंखों से मेरे नबी को देखा करता था, अब नबी न रहे तो आंखों की क्या जरूरत है।
मेरे दोस्तों दुआ कबूल होती है, फिर कहते हैं अल्लाह मुझे बहरा बना दे, मेरी कान की सुनवाई छीन ले, इसलिए कि आज तक इन कानों से मेरे नबी की प्यारी प्यारी हदीस को सुना करता था, अब मेरे नबी न रहे तो कानों की क्या जरूरत है। अरे मेरे दोस्तों हजरत अब्दुल्लाह इब्ने ज़ैद, आंखों की रोशनी खत्म हो गई, कान की सुनवाई खत्म हो गई, दिखता नहीं, सुन नहीं सकते, और इसी हाल में इधर उधर हाथ करते करते सीधे अपने घर पर जाते, घर वाले देखते कि गए थे तो देखते थे, गए थे तो सुनते थे, घर वाले हिला हिला कर पूछते अब्दुल्ला तेरी आंख कहां गई, तेरे कान की ताकत कहां गई। हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया ओ घर वालों फिक्र मत करो मेरा काम हो गया, घर वालों फिक्र मत करो मेरा काम हो गया। घर वालों ने कहा अंधे हो गए तो काम हो गया, बेरे हो गए तो काम हो गया, कहा अल्लाह की कसम काम हो गया, कल कयामत में मेरे नबी नूर के मिंबर पर होंगे और मुझे पूछेंगे अब्दुल्ला क्या लेकर आया, उस वक्त कहूंगा मेरे प्यारे नबी कुछ लेकर नहीं आया, आपकी मोहब्बत में आंख और कान को कुर्बान करके आ गया। अरे मेरे प्यारे दोस्तों कैसा मोहब्बत का जज्बा था, आज हम क्या जवाब दे सकते हैं। सहाबा इकराम तो ये कहेंगे अल्लाह के रसूल हमने आपसे ऐसी मोहब्बत की थी कि अपनी औलाद को कुर्बान कर दिया था। साहबिया कहेगी कि अल्लाह के रसूल हमने आपके लिए अपने भाई को कुर्बान कर दिया, अपने शोहर को कुर्बान कर दिया, अपने बेटे को कुर्बान कर दिया, और आज अगर मुझे अल्लाह के रसूल ने पूछा कयामत के मैदान में आपको अल्लाह के रसूल ने पूछा तो क्या जवाब दोगे। अल्लाह के रसूल आपसे ऐसी मोहब्बत थी कि नमाजें भी पसंद नहीं थी, अल्लाह के रसूल आपसे ऐसी मोहब्बत थी कि रमज़ान में रोज़ा रखना पसंद नहीं था। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों आज से इरादा रखो इंशाअल्लाह, कहो इंशाअल्लाह हम अपनी ज़िंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारेंगे इंशाअल्लाह। और मेरे प्यारे दोस्तों अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी वक्त में नसीहत क्या फरमाई, अस्सलाह अस्सलाह नमाज की पाबंदी करना, नमाज की पाबंदी करना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जिसने नमाजों को छोड़ दिया, जिसने नमाजों को ना पढ़ा उसका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं है, वो मेरा उम्मत ही नहीं है, उससे मेरा कोई कॉन्टेक्ट नहीं है, अल्लाह के रसूल उसको कयामत में देखना भी पसंद नहीं करेंगे। आज मेरे दोस्तों नमाज छोड़ने को गुना नहीं समझते हैं, हम मुसलमान हैं मेरे प्यारे दोस्तों, जरा तो सोचो कि अल्लाह ने मुसलमान के घर में पैदा किया है, अगर अल्लाह चाहता तो यहूदी के घर में पैदा कर सकता था, अगर अल्लाह चाहता तो ईसाई के घर में पैदा कर सकता था, अगर अल्लाह चाहता तो मजूसी के घर में पैदा कर सकता था, लेकिन अल्लाह ने मुसलमान बनाया है, और मुसलमान होकर पांच वक्त की नमाज न पढ़ सकता हो वो मेरे आका का उम्मती कैसे बन सकता है, वो मेरे महबूब का उम्मत ही कैसे बन सकता है। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों आज से इरादा रखो इंशाअल्लाह कि हम नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, जोर से कहो मेरे प्यारे दोस्तों नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, हर वक्त नमाज पढ़ेंगे मेरे दोस्तों, आज हम नमाज छोड़ने को गुनाह नहीं समझते, हालांकि मेरे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के लिए कितना रोए है, आखिरी वक्त भी उम्मत के लिए रोते रहे, और आज ये उम्मत ही पांच वक्त की नमाज न पढ़े मेरे महबूब के दिल पर क्या तकलीफ पहुंचती हो, अंदाजा लगाओ मेरे प्यारे दोस्त। हम अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचें, ये माल दुनिया का माल काम नहीं आएगा, माल की मोहब्बत मेरे दोस्तों, माल कमाना गुनाह नहीं है, माल की मोहब्बत दिल में पैदा ना करो, ये माल की मोहब्बत ही ऐसी चीज़ है जो नमाजों से गाफिल करती है, जो रोज़े से गाफिल करती है, ये माल बर्बाद हो जाए उस माल से क्या फ़ायदा जो माल नमाज पढ़ने ना देवे, उस माल का क्या फ़ायदा जो माल रोज़े रखने ना देवे, उस माल का क्या फ़ायदा जो माल अल्लाह के घर में आने ना देवे, कोई फायदा मेरे दोस्तों ऐसे माल का। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों आज से इरादा करो मेरे प्यारों कि रमजान मुबारक का महीना गुजर गया है, कुछ दिन बाकी है, तीन दिन या दो दिन बाकी है, अल्लाह से दुआ कर लो अल्लाह हमें सही तरीके से गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए, और आइंदा अगर हमारी ज़िंदगी बाकी है, आइंदा अगर अल्लाह ने ज़िंदगी दी है, आइंदा रमज़ान का महीना आए अल्लाह से दुआ करो अल्लाह ये महीना तो हमने गफलत में गुजार दिया, आइंदा अगर महीना हमें नसीब हो गया अल्लाह से दुआ करते रहना, इसलिए हमने तो अपने गुनाहों से माफी नहीं मांगी है, अगर अल्लाह ने माफ नहीं किया हलाकत में कोई शक नहीं है, इसलिए कि जिब्रील अमीन की बद्दुआ है कि हलाक हो जाए वो शख्स, तबाह बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसकी जिंदगी में रमजान का महीना आया और उसने अपने गुनाहों से माफी ना मांगी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया आमीन। तो मेरे प्यारे दोस्तों नमाज पढ़ने वाला क्या अल्लाह की नाफरमानी नहीं करता है? अरे नमाज छोड़ना गुनाह है कि नहीं है? गुनाह है, रोजा छोड़ना गुनाह है, लेकिन हम गुनाह से ही समझते हैं, हम समझते जन्नत हमारे बाप की है। कुरान करीम में फरमाया फवैलुल मुसल्लीन अल्लज़ीनहुम अन सलातिहिम साहून, अल्लाह फरमाते फवैलुल मुसल्लीन, वैल एक ऐसी जहन्नम है, वैल एक ऐसी जहन्नम है जिसके सामने दीन में
चार मर्तबा दूसरी जहन्नम पना मांगती है, जहन्नम की आग पना मांगती है, और वेल ऐसी जहन्नम है जिसमें उन लोगों को डाला जाएगा जो नमाज में सुस्ती करने वाले थे। नमाज न पढ़ने वाले नहीं, नमाज में सुस्ती करने वालों को उस जहन्नम में डाला जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अंदाजा लगाओ नमाज छोड़ने वाले का अंजाम क्या होगा, नमाज छोड़ने वाला कहाँ जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज छोड़ने वाला कल कयामत के मैदान में फिरौन के साथ खड़ा किया जाएगा। फिरौन को जानते हो कितना बड़ा बादशाह था जो अपने आप को रब कहता था। आमान के साथ खड़ा किया जाएगा, कारून के साथ खड़ा किया जाएगा, और बड़े बड़े काफिरों के साथ खड़ा किया जाएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, अंदाजा लगा लो अगर ऐसे दुश्मन जो अल्लाह के रसूल के जानी दुश्मन थे, कल कयामत में अगर हमने नमाज नहीं पढ़ी है और उन जानी दुश्मनों के सफों में हम खड़े हो गए, क्या अच्छे लगेंगे हम। मेरे दोस्तों, कैसी रुसवाई होगी। इसलिए आज से इरादा रखो इंशाअल्लाह, जितनी जिंदगी गुजरी है गुजर गई, अब तो हम नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। नमाज को जरूरी समझो मेरे दोस्तों, नमाज को जरूरी समझो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, एक सहाबी अल्लाह के रसूल के पास आए, तवज्जो से सुनना जरा, एक सहाबी अल्लाह के रसूल के पास आए और कहा कि अल्लाह के रसूल, मैं आपके सामने अपने ऊंट की शिकायत करने के लिए आया हूँ। कौन कहता है? साहबी कहते हैं, अल्लाह के रसूल, मैं आपके सामने अपने ऊंट की शिकायत करने के लिए आया हूँ। जनाबे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे साहबी क्या शिकायत करना चाहते हो? वो साहबी कहते हैं, अल्लाह के रसूल, मेरा ऊंट है, मैं उसको अच्छी तरीके से खिलाता हूँ, उसको अच्छी तरीके से पिलाता हूँ, उसकी अच्छी तरीके से परवरिश करता हूँ, उसके बावजूद कभी कभी ऐसा होता है, अल्लाह के रसूल, मैं तो मजदूर आदमी हूँ, मजदूरी करने वाला हूँ, लेकिन मेरा ऊंट कभी कभी ऐसा होता है कि ऐसी सख्त और ऐसी डरावनी आवाज़ें निकालता है जिसकी वजह से मेरी नींद खत्म होती है। अल्लाह के रसूल, मेरा ऊंट मुझे रात को सोने नहीं देता है। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमने आपकी बात को तो सुन लिया, अब आपके ऊंट की बात को सुनेंगे कि आपका ऊंट क्या कहना चाहता है। उस वक्त हमारे आका ताजदार मदीना मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंट को बुलाया। मेरे दोस्तों, किताबों में लिखा कि ऊंट हमारे आका के सामने ऐसे दौड़े हुए आया और इस तरीके से अदब से बैठा जैसे मत्तहियात में बैठते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी गर्दन को झुका लिया। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये क्या मामला, मैं तेरे मालिक की शिकायत सुनता हूँ, तेरे मालिक तेरी शिकायत कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल को ऊंट कहता है, अल्लाह के रसूल को जानवरों की जुबान का भी अल्लाह ने इल्म दिया था, वो ऊंट कहता है कि अल्लाह के रसूल, मामला ये है, मुझे अपने मालिक से कोई दुश्मनी नहीं है, ना मैं अपने मालिक से कोई दुश्मनी रखना चाहता हूँ, लेकिन मामला ये है, मेरे मालिक मजदूर आदमी है, खुद भी मजदूरी करते हैं, मैं भी उनका काम करता हूँ, लेकिन मामला ये है कि मगरिब की नमाज के बाद मेरे मालिक मगरिब की नमाज पढ़ते हैं, मगरिब की नमाज के बाद खुद खाना खाते हैं, मुझे खाना खिलाते हैं, और खाना खाने के बाद कुछ देर कमर सीधी करने के इरादे से लेटते हैं। नमाज छोड़ने का इरादा नहीं है, जैसे हम लोग करते हैं, बाज़ मर्तबा नमाज पढ़ने वाला आदमी है फिर भी दुकान से देर से आया, भाई आज नमाज नहीं पढ़ेंगे, क्या फर्क पड़ने वाला है, जोर तो पढ़ ली थी ना, असर तो पढ़ ली थी, मगरिब तो पढ़ ली थी, ईशा नहीं पढ़ी तो उसमें क्या हो गया, हम ये सोचते हैं। लेकिन वो साहबी का अमल ये नहीं है, सिर्फ कमर को सीधी करने के इरादे से लेटते हैं और नींद उन पर गाली बजाती है। वो ऊंट कहता है, अल्लाह के रसूल, मेरा मालिक बगैर नमाज के सोया है, तो मुझे ये डर लगता है कि कहीं मेरा मालिक बगैर नमाज के सो गया, कल कयामत में अल्लाह के सामने मैं क्या चेहरा बताऊंगा। अगर अल्लाह ने मुझे पूछा कि तेरा मालिक बगैर नमाज के सोया था, तूने अपने मालिक को नमाज के लिए क्यों नहीं जगाया था, उस वक्त मैं क्या जवाब दूंगा। अरे मेरे दोस्तों, वो ऊंट, वो जानवर जिस पर जन्नत जहन्नम नहीं है, और वो अल्लाह के खौफ से इतना डरता है कि कल कयामत में मेरे मालिक की नमाज के बारे में मुझसे पूछ हो गई तो मैं जवाब नहीं दे सकता हूँ। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती नहीं डरता है, आसानी से नमाज को छोड़ देता है। ये जुमा का दिन इतना सारा मजमा आ गया, कहाँ से आया है ये, किसी बार के इलाके से आया है या यहीं का है? अरे बोलो ना मेरे दोस्तों, यहीं का है कि किसी बार के इलाके से आया है? तो अंदाजा लगाओ अल्लाह ने जुमा के दिन खिलाया है। अरे बोलो, जुमा के दिन खिलाया, जुमा के दिन पिलाया, जुमा के दिन अल्लाह की हवाओं से फायदा उठाते हो, जुमा के दिन अल्लाह के रिस्क से फायदा उठाते हो। अरे मेरे दोस्तों, खाना रोजाना चाहिए, कारोबार रोजाना चाहिए, सारे मामले रोजाना, और अल्लाह के सामने हाजिरी देने आए सातवें दिन। अरे मेरे दोस्तों, शर्म करो, शर्म की बात है मेरे प्यारे दोस्तों। वो अल्लाह, अगर हम नमाज न पढ़ते तो अल्लाह इस बात पर कादिर था कि उस बंदे को बर्बाद करके रख देवे, अल्लाह इस बात पर कादिर था कि उस बंदे को तबाह बर्बाद कर देवे, लेकिन अल्लाह रहमान है,
अल्लाह रहीम है, इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों अल्लाह ने हमारी पकड़ नहीं की है। अल्हम्दुलिल्लाह कहो, अल्लाह का शुक्र है ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने पकड़ नहीं की है। अल्लाह की पकड़ आने से पहले पहले अपनी ज़िंदगी को बना लो, नमाज के पाबंद बन जाओ। आज मेरे प्यारे दोस्तों नमाज का छोड़ देना दीन का तो सबब है, दीन तो उससे बर्बाद हो ही जाता है, उसके पास ईमान नहीं रहता है। जो नमाज छोड़ देता है उसके पास, और हदीस पाक में है, बाज़े दफ़ा ऐसा होता है चार नमाज की पाबंदी होती है लेकिन फजर की नमाज की पाबंदी नहीं होती। एक बात सुनो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब फजर की नमाज में बंदा सोया हुआ रहता है तो शैतान उसके पास आता है। नमाज का वक्त ख़त्म हो जाता है, उस वक्त शैतान उसके पास आता है। पहले तो बहुत बड़ा प्यार करता है शैतान, मेरा भाई बड़ा अच्छा किया तूने, बड़ी ही मोहब्बत करता है, मालूम नहीं शैतान उसके साथ क्या क्या कर लेता होगा, इतना ज़बरदस्त प्यार करता है। प्यार करने के बाद शैतान मोहब्बत से उसके मुंह को खोलता है और उसके मुंह में पेशाब कर देता है, कि शैतान उसके मुंह में पेशाब कर लेता है। अब कोई ये सोचता हो कि भाई मौलाना मैंने तो ईद के दिन नमाज पढ़ी थी फजर की, उसके बाद से फजर की नमाज ही नहीं पढ़ी, लेकिन मुझे तो कोई टेस्ट ही नहीं लगा, ना खट्टा लगा, ना मीठा लगा, ना कड़वा लगा, ये कैसी बात आप करते हो कि शैतान ने मुंह में पेशाब कर दिया। लिखा मेरे दोस्तों, कुफरा के कतरे उसके मुंह में शैतान डाल देता है, कुफरा के कतरे उसके मुंह में निकल जाते हैं। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों नमाज बहुत ज़रूरी है, कहो नमाज बहुत ज़रूरी है, नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह। हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम एक नबी गुजरे हैं, किसी बस्ती से इनका गुजर हुआ, वह बस्ती ऐसी थी कि उस बस्ती में ज़बरदस्त सरसब्ज शादाब दरख्त लगे हुए थे और ज़बरदस्त दरख्त लहलहा रहे थे और चश्मे भी साफ़ सुथरे पानी के चश्मे उबल रहे थे। इतनी ज़बरदस्त बस्ती को देखा तो हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम को उस बस्ती की इबादत पर बड़ा रश्क हुआ, बड़ा ताजुब हुआ कि बस्ती वाले बड़ी अच्छी इबादत करते हैं, और बस्ती वालों ने भी हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम का बड़ा अच्छा इकराम किया। 3 साल के बाद हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम उसी बस्ती से गुजरे हैं, तो 3 साल के बाद क्या देखते हैं कि वो सारे दरख्त जो लहलहा रहे थे, जो सरसब्ज शादाब थे, लीले दरख्त थे, लहलहा रहे थे, अब सारे के सारे सूखे हो गए, सारे खुश्क हो गए, चश्मे खुश्क हो गए और घर मकान छतों के बल गिर पड़े हैं। तो हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम ने उस बस्ती का हाल देखा तो बड़ा ताजुब हुआ कि 3 साल पहले बस्ती तो बड़ा अच्छा हाल था कि चश्मे भी थे, घर भी थे, दरख्त भी थे, अब ये क्या मामला हो गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, मेरे नबी ईसा ये तो पूछो कि ये बस्ती का हाल क्यों हुआ, ये बस्ती का हाल ऐसा क्यों हुआ। अल्लाह ने फरमाया, मेरे नबी ईसा सुन लो, इस बस्ती में से एक बेनमाजी गुजरा था, इस बस्ती में से एक बेनमाजी गुजरा था और एक बेनमाजी ने अपना मुंह यहाँ के चश्मे से धोया था, तो उसके धोने की नौसत यह हुई कि अल्लाह ने तमाम दरख्तों को सूखा बना दिया, तमाम चश्मों को सूखा बना दिया, तमाम घर को गिरा दिया। तो मेरे प्यारे दोस्तों अल्लाह ने हज़रत ईसा अलैहि सलातु वसलाम से फरमाया, मेरे नबी ईसा जब नमाज का छोड़ देना दीन के बर्बाद हो जाने का सबब है, नमाज का छोड़ देना दुनिया के भी बर्बाद हो जाने का सबब है। तो कहीं मेरे दोस्तों अल्लाह ना करे, अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, अगर हमारे नमाज न पढ़ने की वजह से अल्लाह माल को बर्बाद न कर देवे, अल्लाह माल छीन न लेवे। इसलिए मेरे दोस्तों आज से अल्लाह का डर पैदा करो, जो अल्लाह देने पर कादिर है, जो अल्लाह करोड़पति बना सकता है वो अल्लाह भिखारी भी बना सकता है। ऐसे वाकयात आप पढ़ के देखो, ऐसे वाकयात आंखों से देखे हुए हैं, जो रातों के करोड़पति थे सुबह में भीख मांग रहे हैं, भीख का कटोरा लेकर घूम रहे हैं। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों जिंदगी को गनीमत समझो और आज से इरादा रखो इंशाअल्लाह कि नमाज तो हम किसी भी हाल में नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। आखिर एक बात बता के बात खत्म, मेरे प्यारे दोस्तों आज हम हर गुनाह को गुनाह समझते हैं, चोरी करना गुनाह, शराब पीना गुनाह, जीना करना गुनाह, तमाम गुनाह गुनाह है, लेकिन एक बात तवज्जो से सुन लो, नमाज का छोड़ देना चोरी करने से भी बड़ा गुनाह है। चोरी करना जायज नहीं है, आप ये ना समझना कि चोरी करना जायज है, ये भी बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन नमाज का छोड़ देना चोरी करने से भी बड़ा गुनाह, नमाज का छोड़ देना जीना करने से भी बड़ा गुनाह, नमाज का छोड़ देना शराब पीने से भी बड़ा गुनाह। शराब पीना जायज नहीं, जीना करना जायज नहीं, ये गुनाह के दर्जात है। एक शख्स के बारे में लिखा, तवज्जो से सुनना इस बात को, एक शख्स के बारे में लिखा, फजर की नमाज छोड़कर अपने घर से निकल गया, अब शैतान भी उसके साथ निकल गया, शैतान ने देखा उसने फजर की नमाज नहीं पढ़ी,
जोहर का वक्त हुआ, जोहर की नमाज नहीं पढ़ी, असर की नमाज नहीं पढ़ी, मगरिब की नमाज नहीं पढ़ी, ईशा की नमाज नहीं पढ़ी, तो रात को शैतान उसके पास आता है। कौन आता है? किसके पास? जो नमाज छोड़कर घर से निकला था ना, उसके पास आता है और कहता है तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं। शैतान इंसान को कहता है, तवज्जो से सुनो मेरे दोस्तों, क्या कहता है? तेरा मेरा कोई ताल्लुक नहीं, तेरा मेरा कोई वास्ता नहीं, तेरा मेरा कोई कांटेक्ट नहीं, इसलिए कि तू तो बर्बाद हो गया। शैतान इंसान को कहता है कि तू तो बर्बाद हो गया, तू तो हलाक हो गया, तू तो मर्दूद हो गया। उस वक्त इंसान ने जवाब दिया कि तू मुझे हलाक कहता है, तू मुझे बर्बाद कहता है। अरे बर्बाद तो तू हुआ, इसलिए कि तुझ पर तो पूरी जिंदगी लानत होती गई है, तुझ पर तो पूरी जिंदगी के लिए जहन्नम वाजिब हो गई है। उस वक्त शैतान ने जो बात कही है मेरे प्यारे दोस्तों, आज उस बात को दिल के कानों से सुनोगे इंशाअल्लाह, अल्लाह हम सबको नमाज का पाबंद बना देगा इंशाअल्लाह। कुरान करीम में है, इन शैतान लिल इंसानी अदुव मुबीन, शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। कभी भी इंसान को राय रास्ते की दावत नहीं दे सकता, कभी भी अच्छे अमल की दावत नहीं दे सकता, लेकिन नमाज का छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है कि शैतान ये बात कहने पर मजबूर है। आपको मालूम है हजरत आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो तमाम के तमाम फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म हुआ था। अल्लाह ने फरमाया ना, वही कुलना लिल मलाइकति इसजुदु लि आदम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, फसजदु, तमाम के तमाम फरिश्तों ने सजदा कर लिया, इल्ला इबलीस, लेकिन शैतान ने सजदा नहीं किया। किसका सजदा नहीं किया? हजरत आदम अलैहिस्सलाम का। अब शैतान की बात सुनो, शैतान क्या कहता है कि मैंने तो हजरत आदम अलैहि सलातु वसलाम, इंसान है इंसान, हजरत आदम अलैहि सलातु वसलाम मखलूक है मखलूक, हजरत आदम अलैहि सलातु वसलाम के एक सजदे का इनकार किया और एक सजदे का इनकार करने की वजह से मेरी पूरी जिंदगी लानत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी हलाकत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी बर्बादी वाली हो चुकी, और तूने तो आदम के रब के दिन में 34 सदों का इनकार किया है। तूने तो आदम के रब के दिन में 34 सदों का इनकार किया, फजर के सजदों का इनकार, जोहर के सजदों का इनकार, असर के सजदों का इनकार, मगरिब का, ईशा के सजदों का इनकार। तो मैंने तो हजरत आदम अलैहि सलातु वसलाम के एक सजदे का इनकार किया और एक सजदे का इनकार करने की वजह से मेरी पूरी जिंदगी लानत वाली हो चुकी, मेरी पूरी जिंदगी हलाकत और बर्बादी वाली हो चुकी, और तूने तो आदम के रब के दिन में 34 सदों का इनकार किया है, मालूम नहीं तेरा क्या हाल बनेगा। और आज नहीं, आज नहीं, कई सालों से तू करता आया, तेरी 20 साल की उम्र गुजर गई, 30 साल की उम्र गुजर गई, 40 साल की उम्र गुजर गई, लेकिन आज तक नमाजों की तौफीक नहीं हुई। इससे मेरे प्यारे दोस्तों अंदाज़ा लगा लो, नमाज का छोड़ना कितना बड़ा गुनाह है कि शैतान ये बात कहने पर मजबूर है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आज से इरादा करो इंशाअल्लाह, कहो जोर से इंशाअल्लाह, आज से हम पूरी पूरी नमाज की पाबंदी करेंगे इंशाअल्लाह, अपनी ज़िंदगी को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारेंगे इंशाअल्लाह। और मेरे प्यारे दोस्तों देखो, रात आज कुरान करीम हमारी मस्जिद में मुकम्मल होने वाला है, तो कुरान करीम के मुकम्मल होने के बाद भी इंशाअल्लाह बातें होगी, तो उस मजलिस में भी ज़रूर शिरकत करोगे इंशाअल्लाह। अरे बोलो, शरीक होंगे ना इंशाअल्लाह। 9 बजे की नमाज है, कुरान करीम में पाँव पारा पढ़ा जाएगा और कुरान करीम आज मुकम्मल होगा, कुरान करीम के मुकम्मल पर बातें भी होगी इंशाअल्लाह, तो उस वक्त भी आप ज़रूर तशरीफ़ लाएँगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।